चुनाव हो रहे हैं और ध्यान भी रखना लोगों को, क्योंकि सबसे बड़ा कारण है पानी ना पीना। लोग पानी अवॉइड करते हैं जॉब के चक्कर में, क्योंकि बिकॉज ऑफ ब्रेक्स आ गए, ब्रेक से बार-बार वॉश करना पड़ता है, तो इस चक्कर में मैनेजर को मैं बोलता हुआ कि बार-बार पानी करने जाओगे तो काम कौन करेगा। सो मेक श्योर पानी की टैंक फुल होनी चाहिए, खासतौर पर मौसम चेंज के टाइम में, चाहे वो नवंबर हो चाहे वो अभी मार्च हो। इसको बोलते हैं WHORS, ठीक है। प्रोलाइट कैविटी शॉप में मिल जाएगा। दिन में कम से कम 2 जरूर पीना, अगर बीमार पड़ना नहीं चाहते तो जिनकी फीस भरी है। सो मेक इट श्योर WHORS पानी का वाटर टैंक पूरा रहेगा। और बता थैंक यू।